क्या दोस्तों, जब भी आप किसी की फेसबुक स्टोरी देख रहे हो या फिर आप अपनी खुद की स्टोरी देख रहे हो तो उसमें जो है साउंड नहीं आ रहा है और ये साउंड प्रॉब्लम जो है हर एक बंदे के आ रही है। तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे सोल्व कर सकते हो, यानी कि आपकी फेसबुक स्टोरी का साउंड आपको सुनाई नहीं दे रहा है, आप यहाँ पे वॉल्यूम भी यहाँ पे जो है फुल करके रखे हो, फिर भी आपका जो है स्टोरी का साउंड है आपको सुनाई नहीं दे रहा है। सबसे पहले दोस्तों आपको यहाँ पे वॉल्यूम बटन प्रेस करना है और यहाँ पे क्लिक करके आपको यहाँ पे चेक कर लेना है आपका वॉल्यूम यहाँ पे डाउन तो नहीं है। बिल्कुल डाउन होगा तो फिर आपको सुनाई कहाँ से देगा, तो ये आपको यहाँ पे चेक कर लेना है। इसके बाद आपको जो है यहाँ पे सेटिंग में आ जाना। आप चाहे तो यहाँ पे डायरेक्टली जो है यहाँ पे फेसबुक से आ सकते हो, लेकिन मैं आपको यहाँ पे सेटिंग से आने का तरीका बताता हूँ। तो यहाँ पे आपको एप्स वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे सी मोर ऐप, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है एंड यहाँ पे आपके फ़ोन में जितने भी ऐप्स होंगे वो सारे यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे। जैसे आपको यहाँ पे फेसबुक को यहाँ पे ढूंढ लेना है तो यहाँ पे फेसबुक मिल चुका है, तो आपको जो इसके ऊपर क्लिक कर देना है। इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा फाइनली। अब आप इसी पेज के ऊपर जो है इस तरीके से प्रेस करके रखोगे और यहाँ पे जो ये आइकन है ऐप इन्फो का, इसके ऊपर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे भी जो है आपके सामने डायरेक्ट वही पेज आपके सामने खुल के आ जाएगा। अब यहाँ पे दोस्तों आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा स्टोरेज एंड कैच, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है एंड यहाँ पे क्लियर कैच का ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर आप क्लिक करोगे, यहाँ पे आपको बैक आना है एंड यहाँ पे आपको यहाँ पे एक साइड में यहाँ पे आपको फोर स्टॉप का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। फोर स्टॉप करके आपको यहाँ पे ओके कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पे बैक आना है एंड यहाँ पे आपको भी अपने मोबाइल का प्ले स्टोर ओपन कर लेना है। तो यहाँ पे मैं अपना प्ले स्टोर ओपन कर लेता हूँ। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको फेसबुक सर्च करना है। हो सकता है दोस्तों आप काफ़ी टाइम से फेसबुक यूज़ कर रहे हो बट उसको अपडेट नहीं किया, तो ये प्रॉब्लम आपकी आ सकती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मेरे में यहाँ पे अपडेट मांग रहा है, तो यहाँ पे जो है मैं इसको अपडेट कर देता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पे फेसबुक ओपन करके भी दिखाऊंगा कि हमारा जो है साउंड आना स्टार्ट हुआ है या नहीं हुआ है। दोस्तों जैसे ही आपका फेसबुक यहाँ पे अपडेट हो जाएगा, आपको यहाँ पे ओपन का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आपको इसको ओपन कर लेना है। ओपन पे आप क्लिक करोगे, यहाँ पे फेसबुक के ऊपर आपको क्लिक करना है एंड यहाँ पे आपका फेसबुक फिर से स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे आप जैसे ही फेसबुक पे यहाँ पे क्लिक करते हो, किसी की भी स्टोरी देखते हो तो यहाँ पे जो है साउंड सुनाई देगा। अभी जो है मैं यहाँ पे माइक यूज़ कर रहा हूँ जिसकी वजह से आपको सुनाई नहीं दे रहा होगा, लेकिन आपकी ये प्रॉब्लम 100% सोल्व हो जाएगी। और फिर भी अगर आपकी ये प्रॉब्लम सोल्व नहीं होती तो आपको अपने फ़ोन को जो है एक बार स्विच ऑफ करके फिर से ऑन करना है। एंड दोस्तों अगर आपकी प्रॉब्लम सोल्व हो जाती है तो आप मेरे को जो है कमेंट में थैंक यू ज़रूर लिखना। धन्यवाद दोस्तों।